इजाजत ले लूं मैं शौहर से, कल तशरीफ ले आए। बिला शौहर की मर्जी कोई घर में आ नहीं सकता, इसी बाइस तो दरवाजा ये खोला जा नहीं सकता। मुझे तुम दरगुजर कर देना शहजादी पैगंबर की, मैं तुमसे मिल नहीं सकती बिला मर्जी के शौहर की, मैं तुमसे मिल नहीं